एक राजा मीटिंग कर रहा था कि अचानक एक मक्खी ने राजा को परेशान कर दिया। राजा ने मक्खी को पकड़ना चाहा, लेकिन पकड़ नहीं पाया। राजा ने माहिर बंदर को बुलाया, वो भी नहीं मार Kill पाया। the fly wherever you see it. राजा ने गुस्से में बंदर को तलवार दे दी और कहा कि जहां मिले उसको मार दो। राजा रात में सो रहा था। बंदर ने देखा मक्खी राजा के नाक पर बैठी है। बंदर ने नाक पर जोर से मारा और राजा की नाक कट गई।